أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قالت: سمعت فاطمة عنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. قلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف ضعفي. فقال: يا فاطمة، أيتيني بالكساء اليماني فغثيني به. فأتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلالأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي. فقال: يا أماه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتزعم لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد عظمت لك. فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا بلدي ويا قرة عيني وسمرت فؤادي. فقال لي: يا أماه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء فقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتزعن لي أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي، قد عزمت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، حاحوا ما ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتزعن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا بتاه يا رسول الله، يتزعن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ وقال: عليك السلام بنتي ويا بزعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء، أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وعوما بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرم لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم،
فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماعا مبنيا ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيعا ولا فلقا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا فيه محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسرى. اللهم صل على محمد. فقال الأمين جبريل: يا ربي ومن تحت الكسرى؟ فقال عز وجل: اللهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. فقال جبريل: يا ربي أتذعن لي أن أحبت إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبت الأمين جبريل وقال: السلام عليك يا رسول الله، ألي الأعلى يكرهك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماعا مبنيا ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيعة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد عزنا لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام: يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل وأنا تحت الكسرى وقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. قال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكسرى من الفضل عند الله. فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجية، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قال علي عليه السلام: عزا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال النبي ثانيا: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محافل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. وقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيتنا، فعزوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. كر رہا ہے یہ راوی بیان کربلا، اس نے عاشور کی شب کا منظر لکھا، سینہ شاہ پا بنت شاہ ہدا، اور شبیر کہتے تھے یہ بار ہاں، ہم کو جانا ہے کل کرنے وعدہ وفا، تم پہ آ جائے گا صبر کا مرحلہ،
बात सारी सकीना ने शह की सुनी और जवाबन वो बस इतना कहती रही, अच्छा बाबा सुलाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना, अच्छा बाबा सुलाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। बोले शब्बीर ऐ मेरी नूरे नजर, तुमको करना है अब शाम तक का सफर, तुमको कैदी बनाएंगे अब अहले शर। बोली शहजादी मुझको नहीं कोई डर, तुम कहो तुम सुलाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। शाह कहने लगे ऐ मेरी लाडली, तुम पे आएगी अब शाम गम की घड़ी, आग दामन में होगी तुम्हारे लगी। बोली वो फिक्र मुझको नहीं है कोई, मेरा दामन बुझाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। मुजतरिब दिल से कहने लगे शायदी, तेरी किस्मत में बेटी सुकू अब नहीं, अब तमाचे लगाएगा शिमरे लई। सुन के ये बात कहने लगी वो हजी, शिमर से तुम बचाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। फिर किया शहन बेटी से कुछ यूं सुखन, सब हरम होंगे अब तो असीरे महन, तेरे हाथों में भी अब बंधेगी रसन। बोलिए बात सुन के वो तशना दहन, तुम गले से लगाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। रो के शब्बीर ने उसे के बोसे लिए, बोले रुखसार भी होंगे जख्मी तेरे, तेरे रोने के शहजादी दिन आ गए। बोली तुम कैसे देखोगे रोते हुए, हाँ मुझे चुप कराने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। बढ़ती जाती थी बेचैनी शब्बीर की, हर सितम वो उठाने पे राजी हुई, जिंदा बाबा न होंगे समझ ना सकी, सुन के सब मुश्किले बस ये कहती रही,
घर में रूठी मनाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। लिख के सलमान दिल फट रहा है मेरा, जैन जब शाह वाला ने रो कर कहा, अब तो जिंदान मरकद बनेगा तेरा, बेटी साबिर की थी बोली वो साबेरा, मेरा लाशा उठाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना, अच्छा बाबा सुलाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين ماءه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتدا بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم. زانی گرامی، ایک سورہ حمد کی درخواست ہے مرحوم رضا حسین بھائی وکیل، نور بھائی، نور بانو بھائی وکیل، روشن علی بھائی وکیل، شیرین بھائی وکیل، محمود بھائی وکیل، خورشید بھائی وکیل، امینہ بھائی، عنایت اللہ وکیل فیملی کے تمام امین. ایک صلوات پڑھیے محمد وال محمد پر. سورہ اعراف کی 150 نمبر کی آیت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے ولما رجع موسیٰ الی قومہ غضبان اسفا. یہ ایک ٹکڑا ہے اسی آیہ کریمہ کا کہ جب جناب موسیٰ کوہ طور سے، ایک صلوات پڑھیے محمد وال محمد، تھوڑا آگے آ جائیے، اب بار بار جو ہے رکنے سے بہتر ہے. ایک صلوات پڑھیے محمد وال محمد. اللہم صلی علی محمد وال محمد.
अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वलम्मा रजा मूसा इला कौमिही गज़बान असिफा, जब जनाब मूसा अपनी कौम की तरफ पलट कर शदीद गुस्से में आए और ये फरमाया, बेसमा खलफ्तमूनी मिम्बादी, तुमने मेरे बाद बहुत बुरा किया है, वाजिल तुम अम्र रब्बी, और तुम्हें अल्लाह के काम में बड़ी जल्दी है। और आप उसके बाद आगे पढ़ती है, मुझे बस इतना ही मेरे मौजू से ताल्लुक़ रखता है, तो मैं उतनी ही आपके सामने क़ुरान में एक टॉपिक जो बहुत ज़्यादा क़ुरान ने बयान किया है, ताकीद की है, वो है गुस्सा। ठीक है, मैंने आयत पढ़ी सूरह आराफ़ में, चार बार गुस्सा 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 अल्लाह ताला ने, और आम तौर से ये जनाब मूसा के गुस्से की बात ही इस सूरह में, सूरह आराफ़ में मैंने कहा चार आयतें आई और चारों में जनाब मूसा का गुस्सा अल्लाह ताला ने बयान किया। फिर आप अगर यहीं से आप देखें तो गुस्सा एक 19 बार 19 आयतों में क़ुरान में गुस्सा का ज़िक्र हुआ, 19 बार। एक जगह एक ऐसी जगह है खाली जहाँ अलिफ़ लाम के बग़ैर आया है, अगर उसको ले ले तो 20 जगह पर गज़ब यानि गुस्से का ज़िक्र हुआ। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक लफ्ज़ गुस्सा गज़ब जो अरबी में है वो कितना वसी माने में क़ुरान ने इस्तेमाल किया है। अब मैं चाहता हूँ कि चूँकि अब ये हमारा मौजू है आज का, तो इसी के ऊपर हमारी गुफ्तगू हो। गुस्सा अगर आप लुगत में जाएं तो रसूल जनाब पैगंबर अकरम की हदीस से भी ताईद होती है और लुगवियों ने भी लिखा है, गुस्सा शैतान के वजूद का एक धुआं है। ये लुगत में आया कि गुस्सा शैतानी वजूद का एक धुआं है जो इंसान के अंदर पैदा होता है। अब इसमें आगे नहीं जाना चाहता हूँ कि ये ऐसा क्यों होता है और उसके बारे में नहीं जाना चाहता हूँ। मैं आना चाहता हूँ कि अल्लाह का रसूल कहता है कि गुस्सा ये शैतान के एक हरकत का नतीजा है। अब ये कह लीजिए, दूसरी जगह कहा अलग़दब मिनन्नार, गुस्सा आग है। ठीक है, एक जगह ये कहा कि गुस्सा इमाम अली अलैहिस्सलाम कहते हैं हिद्दतुम मिनल जुनून, दीवानगी की एक किस्म है गुस्सा। ठीक है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गुस्सा जिस जो हमारे वजूद का एक हिस्सा भी है और ज़रूरी हिस्सा भी है, उसको कहीं आग कहा गया, कहीं शैतान का एक भड़काया हुआ शोला कहा गया, कहीं पर कहा दीवानगी की एक किस्म है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये गुस्सा किस कदर इंसान को नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आपके अंदर आग लगी हो तो आग का काम है जो सामने होगा उसको जला कर राख कर दे, ये उसके काम है। फिर दीवाना जब इंसान हो जाता है तो फिर जो भी आता है सामने उसको पत्थर ही मारता है। ऐसा तो होता नहीं कि आप दीवाने के सामने जाएं वो फूल लेकर आपका इस्तकबाल करे, तो होता नहीं। लेकिन एक अजीब चीज़ है कि गुस्सा मुकद्दस भी होता है, गुस्सा मुकद्दस भी होता है, खुदा के नज़दीक ये गुस्सा पसंदीदा भी होता है। तो अब एक सवाल होता है कि भाई एक गुस्सा वो है जो आग है, एक वो गुस्सा है जो इंसान को अल्लाह का क़ुर्ब अता करता है, अल्लाह से नज़दीकी अता करता है, अल्लाह की रहमत का सबब बनता है। तो अब एक सवाल है ना भाई, जब दो है तो हमें कैसे ये पता चलेगा? तो ये उलमा अखलाक कहते हैं गुस्सा अगर जो है इफरात में चला जाए तो भी नुकसान दे और तफरीत में चला जाए, इफरात में चला जाएगा तो दीवानगी हो जाएगी और तफरीत में चला जाएगा तो आप जानते हैं इंसान के अंदर डिफेंड की कुव्वत ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, दिफा की कुव्वत ख़त्म हो जाएगी।
इसीलिए ना अफरात ना तफरीत, बीच का हिस्सा। तो अभी एक सवाल है, बीच का हिस्सा क्या होगा? तो कुरान ने इसके बारे में बड़ी तफसीली गुफ्तगू की। मैंने कहा 19 आयतों में अल्लाह ताला ने कहा कि गुस्सा अगर खुदा के लिए होगा तो मुकद्दस होगा, अगर दुनिया के लिए होगा तो आग होगा। एक सलवात पढ़िए, मोहम्मद वाले तो आप देखिए, गुस्सा इंसान के वजूद का हिस्सा है और होना भी चाहिए, लेकिन ज़रूरी है कि ये गुस्सा उसका कंट्रोल हाथ अल्लाह के हाथ में हो। इसीलिए अगर आप दुनिया के किसी इंसान की बात करें तो आप नहीं कह सकते हैं कि ये गुस्सा मुकद्दस है, लेकिन अगर रसूल या आले रसूल गुस्सा करें तो आपको कहना पड़ेगा कि मुकद्दस है। क्यों? इसलिए कि जो रसूल बग़ैर वही के बात नहीं करता है वो अल्लाह के कलाम के बग़ैर गुस्सा कैसे करेगा। इसीलिए इस गुस्से में और दुनिया के गुस्से में फ़र्क है। मैंने दो तीन बातें आपको कही कि गुस्सा इंसान को जला देता है, गुस्सा इंसान को नुकसान पहुंचाता है, गुस्सा दीवानगी की है इंसान की। अब अगर आप कहिए कि भाई गुस्सा दीवानगी है तो ये तो आपको किस चीज़ जगह पर करेगा गुस्सा की दीवानगी होगी, ये भी एक बड़ी लंबी बहस है कि भाई किस जगह आपको करना है और किस जगह। मैंने एक मियार आपको बताया कि तौहीद बुत परस्ती के ख़िलाफ़ अगर गुस्सा हो तो मुकद्दस है, खुदा की आयतों को इकरार अगर कोई इनकार कर रहा हो उस वक्त आप गुस्सा करें तो मुकद्दस है, इसी तरह काफिरों के मुकाबले में हो तो गुस्सा है। हत्ता एक जगह ये है कि जिस कौम पर अल्लाह ने गज़ब नाजिल किया है अगर आप उससे गुस्सा करें तो इबादत है। देखिए तो आपको फिर इसी से आ जाता है समझ में कि तवल्ला क्या है और तबर्रा क्या है। इसलिए कि जिस पर अल्लाह ने गज़ब नाजिल किया है, खुद ही कहता है कि गज़ब नाजिल किया है तुम उनको दोस्त ना रखो। एक जगह कह रहा है कत्ल नाहक जो होगा वो भी क्या है, अल्लाह के गज़ब का सबब होगा और लानत का सबब होगा। तो हम तो सबसे बड़ी ये जो है आज ये इस मजलिस में हाजिर ही हुए हैं कि ऐसी शहादत का गम मनाएं जो नाहक हुई, इसीलिए अल्लाह का गज़ब और अल्लाह की लानत उन लोगों के ऊपर है जिन्होंने करबला में आकर इमाम के साथ ये किया। मैं आना चाहता हूँ इससे, इसके बाद आना चाहता हूँ कि आप देखें चंद रवायतें कि गुस्सा कैसे कंट्रोल किया जाए। ये बहुत अहम चीज़ है किसी भी इंसान के लिए। आज आपको हज़ारों ऐसी मिसालें मिलती हैं जिसमें ये शिकायत करते हैं, मुझे साहब गुस्सा ने बहुत नुकसान पहुंचाया है। ऐसा ही हमारे वहाँ तो ऐसा नहीं है, गुस्से में कह दिया तलाक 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 तो तलाक हो जाता है, लेकिन आप बड़े भाई लोगों को देख लीजिए, ये गुस्से में ही तलाक का नतीजा था कि अल्लामा हिल्ली ने हज़ारों को शिया बना दिया। ये मैं उसकी तरफ नहीं जा रहा था, मैं आना चाहता हूँ। तो गुस्सा, अच्छा हमारे वहाँ तो आप गुस्से में हैं तो हज़ार बार भी तलाक है, तलाक होता ही नहीं है। इसलिए कि ज़रूरी है कि आपका दिमाग ठंडा हो तलाक देते वक्त और दो गवाह भी हों, बगैर गवाह के भी नहीं होता। लेकिन इससे ये ज़रूर पता चलता है कि आज दुनिया में सबसे ज़्यादा जो चीज़ किसी इंसान को नुकसान पहुँचाती है वो बेजा गुस्सा है। ठीक है, वो चाहे आप घर में करें और चाहे बाहर करें, घर में ज़्यादा होता है इसलिए कि आपकी ताकत का एहसास भी घर ही में ज़्यादा होता है, बाहर तो होता नहीं है, तो घर में ही ज़्यादा गुस्सा आता है। लेकिन ये गुस्सा घर में ही अगर कंट्रोल किया जाए तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसकी अहमियत उतना ही बढ़ जाएगी। आप बड़ी अच्छी मिसाल भी है और हमारे पास रवायत भी है, तो मैं ये चाहता हूँ आप सुन लीजिए कि अइमा फरमाते थे कि गुस्सा तुम्हारे लिए कंट्रोल करना ज़रूरी है, जब तक मुकद्दस गुस्सा ना हो तुम्हारे लिए कंट्रोल करना ज़रूरी है। तो क्या करूँ कंट्रोल करने, बड़ी अच्छी मिसाल दी, फरमाया, मैंने कहा हदीस का भी हिस्सा है कि अगर किसी जगह आग लगी हो तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट रिएक्शन आपका क्या है अगर आपके पास आग लगी हो,
ठीक है, तो मैं आना चाहता हूँ जो उन्होंने कहा है, लेकिन पहले सबसे पहली चीज़ जो इंसान ढूंढता आग लगने के बाद वो पानी। अजब है हमारे वहाँ कि हमारे हदीस में आया कि जब तुम्हें गुस्सा हो तो पानी पी लो या वजू कर लो। अब देखिए, तो एक ये है कि पहला रिएक्शन जो आपको करना चाहिए वो क्या करना चाहिए, वो पानी। इसीलिए कहा वजू करना मुस्तहब है ऐसे वक्त में, हत्ता गुस्ल करना भी मुस्तहब करा दिया, भाई गुस्सा है तो जाओ गुस्ल कर लो। अच्छा, अगर पानी ना मिले, देखिए आग जगह आग लग गई और पानी ना मिले आपको तो क्या करेंगे। एक बहुत ये जो है एक वाकईत सच्चाई है, अगर आपको पानी ना मिले तो एक रास्ता क्या है, आपके रास्ते एक चिल्लाइए है ना, आवाज़ ये भाई आग लग गई है और कोई बुझाने वाला नहीं, पानी नहीं है। हमारे पास भी इसी तरह रवायत है, जैसे ही गुस्सा आपका काबू से बाहर हो आप ज़ोर ज़ोर से ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना शुरू कीजिए। आप देखो कितनी हिकमत है, आप ज़ोर ज़ोर से कि मेरी क्या ताकत है कि मैं गुस्सा करूं, जो ताकत है मेरे माबूद तेरी ताकत, आप चार बार कह के देख लीजिए, आपका गुस्सा ठंडा ना हो जाए तो आप कहेंगे ठीक। अगर ये भी ना हुआ तो आप ऐसी जगह ना चिल्ला सकते हो ना पानी है तो क्या करेंगे। एक ये भी जुमला है कि भाई भाग सकते हो तो भाग जाओ। हमारे पास भी रवायत है, अगर गुस्सा है और तुम्हें कोई रास्ता नजर नहीं आता बुझाने का, भाग जाना, वो छोड़ देना और चले जाना छोड़ के। अच्छा, वो भी भाग भी नहीं सकते हैं, भागने का भी रास्ता नहीं, तो क्या करें। एक ये भी है, हमारे पास ये रवायत भी है, और अगर नहीं भागने का रास्ता तो मिट्टी ढूंढ लेना। हमारे पास भी है कि अगर आपको ये सब नहीं मिल रहा है तो मिट्टी ढूंढ लेना, सजदे में चले जाना, सजदे में चले जाना, सजदे में जाओगे तुम्हारा गुस्सा। तो गुस्सा जो है इंसानों को कंट्रोल करने का रास्ता इतना बताया मामों ने, किस लिए, क्योंकि इस नुकसान से इंसान को बचाया जा सके, ठीक है। लेकिन यही गुस्सा ज़रूरी है, क्योंकि अगर दिफा करना है, डिफेंड करना है, तो बगैर गुस्से के इंसान कोई डिफेंड नहीं कर सकता है। अब एक आपको सुनाता हूँ हमारे उलमा का किरदार जो था। देखिए, दुनिया में जितने मुकद्दस थे, मुकद्दस बने ही इस बिना पर हैं कि उनको अपने गुस्से पे कंट्रोल करना आता था, उनको अपने गुस्से पे काबू करना आता था, उनके पास जो है वो तरीका पता था कि वो गुस्से पे कंट्रोल कर लेते। और जो कंट्रोल कर लेगा, चलिए मैं एक रवायत भी सुनाता हूँ आपको और फिर ये एक दास्तान भी सुनाता हूँ। रवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नकल करते हैं, रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि जनाब मूसा कोई तूर पे जाते थे, मैंने आयत भी वही पढ़ी कि जनाब मूसा को कोई तूर से वापस आ रहे थे, और भी आए किस लिए कि अल्लाह ने कहा कि मूसा आए हो 40 दिन के लिए, तुम्हारे कौम तो अल्लाह को छोड़ चुकी है, तो आए हो किताब लेने के लिए, वहाँ तो कुछ और मसला है, जाके देखो। तो जनाब मूसा आए, तो आज हमारे पैगंबर कहते हैं कि जनाब मूसा कोहे तूर पे जा रहे थे कि एक बार शैतान सामने आ गए, उससे कहा अल्लाह ने आपको इतनी इज्जत अता की है कि आपसे डायरेक्ट बात करता है, आपको किताब दी, आपको शरीयत दी, आपकी नाजबरदारी अल्लाह करता है, एक काम मेरे लिए भी कर दो इतना सा। अच्छा, क्या काम है तेरा। क्या मैं अल्लाह की बारगाह से मतरूद हो गया एक गुनाह के बिना पर, मैंने बहुत ठोकरे खा ली, मुझे तौबा करवा, मेरे अल्लाह से जाके कह दो मेरी तौबा अल्लाह कबूल कर लो, ये तो कर सकते हो आप, ये कर लो। जनाब हुसैन का मैं वादा करता हूँ, मैं अल्लाह से बात करूँगा कि अल्लाह तेरी तौबा कबूल कर ले, अल्लाह की रहमत तो बहुत बड़ी है और अल्लाह बिल्कुल मायूस नहीं करेगा तुझे, ठीक है। जब गए जनाब मूसा तो अल्लाह से कहा कि अल्लाह तेरा बंदा है, हज़ारों साल से भटक रहा है और एक गुनाह किया है,
वो तौबा करना चाहता है तो तेरी रहमत का दरवाज़ा तो बंद नहीं हो सकता है। अल्लाह उसकी तौबा के लिए दरवाज़ा खोल। क्या मूसा दरवाज़ा खुला हुआ है? मूसा दरवाज़ा खुला हुआ है? क्या दरवाज़ा खुला हुआ है? कहाँ? कहा क्या दरवाज़ा है अल्लाह? उसकी तौबा का दरवाज़ा क्या? कहा जाके कहे दो आदम की कब्र पे सजदा कर लो। सीधा रास्ता है, ये तो बहुत सिंपल है। आज यही कहना चाहता हूँ, गुस्सा कंट्रोल करना सिंपल है अगर आप इरादा कर लें। बस इंसान को इरादा करना हो। आ गए जना मूसा, आए तो इंतजार में खड़ा हुआ था, पूछा कि मूसा बताया अल्लाह ताला ने? तो फरमाया हाँ बताया। मैं जो रवायत सुना था बड़ा लतीफ़ नुक्ता इसी हमारे मौजू के ताल्लुक से। अब जब कहा मूसा बताया, कहा हाँ बताया, कहा क्या बताया? कहा अल्लाह ने सिंपल रास्ता बताया, आदम की कब्र पे जनाब आदम की जाके सजदा कर लो। कहते शैतान लाल हो गया, गुस्से से पागल हो गया। कहा मूसा जब वो जिंदा थे मैंने सजदा नहीं किया, आज वो मर गए तो सजदा करूँ? ये कैसे हो सकता है? वो सामने थे मैंने सजदा नहीं किया, अब कह रहे उनकी कब्र पे सजदा, ये कैसे होता है? ये नहीं हो सकता। इसके बाद जब ये कह दिया कि भाई मैं हरगिज़ ये काम नहीं करूँगा, और जाकर कह दो कि अब आप देखिए, खुद भी देखिए, अगर आप इस जुमले को फिर कहा कि मूसा एक एहसान तुम्हारे ऊपर आ गया, तुमने मेरे ऊपर कर दिया है इतनी मेहरबानी कि अल्लाह से पूछ के आयो कि मुझे माफ़ी दे दे अल्लाह, तो आपका एक हक बनता है मेरे ऊपर, उस हक के बदला देना चाहता हूँ आपको। आप वो का बदला तुम देना चाहते हो? कहा मूसा मैं भी तो बंदा ही खुदा हूँ ना, बदला दे सकता हूँ, ऐसा तो नहीं है। कहा क्या बदला देना? कहा मेरी तीन बातें याद रखिएगा। मैं ये जुमला आपको सुनाने के लिए रवायत सुना रहा हूँ। कहा पहली चीज़ यह कि गुस्सा जब करना तो इलाज पहले ढूंढ लेना, इसलिए कि जब गुस्सा करते हो तो आपके दिल में सिर्फ मैं रहता हूँ और कोई नहीं, हत्ता मेरी जान आपका दिल बन जाता है और आपकी आंखें मेरी आंखें बन जाती है। ए मूसा याद रखना, गुस्सा दिलाता हूँ मैं तो मेरी रूह तुम्हारे दिल में दौड़ने लगती है और मेरी आंख तुम्हारी आंख बन जाती है और तुम्हारे खून में इस तरह दौड़ता हूँ जैसे ज़िंदगी के लिए खून दौड़ता है। तो गुस्से में तुम जितनी जल्दी हो रास्ता ढूंढ लेना कि गुस्सा करना नहीं, वरना मैंने तो किसी को छोड़ा ही नहीं है, आप जान सकते हो कि क्या होगा। मूसा ये बात मेरी याद रखना। जरा मूसा ने कहा मुझे तेरी नसीहत की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक जुमला कहा, कहा यह सच है कि अल्लाह का रसूल भी कहता है यही कि गुस्सा इंसान को शैतान क्या करता है, बहका देता है। दो बातें और छोड़ देता हूँ, मैं आगे आना चाहता हूँ। वो रवायत वो तारीखी जो है कि हमारे जो लोग कामयाब बने हैं उनको अपने गुस्से पे कैसे कंट्रोल आता था, आप जान लीजिए। ये भी एक अखलाक की बुलंदी है कि इंसान ये कंट्रोल कर सके। और आप जान लीजिए दुनिया में हर जगह होता है, जो सबसे ज़्यादा कमज़ोर होता है उस पर सबसे ज़्यादा गुस्सा आता है। एक ये अजब इंसान की फितरत है कि जितने कमज़ोर होते हैं आप उनको अपनी सारा गुस्सा उन पर दिखाना है, कभी ऐसा नहीं होता कि आप ताकतवर पे गुस्सा दिखाएं। ठीक, अब सुनिए, ये जो है हमारे उलमा में से बड़े मुकद्दस उलमा गुजरे हैं, इतने ही थे कि उनकी आंखों के सामने से पर्दा हटा देता था, बरसख देख सकते थे, जन्नत देख सकते थे, इतने ऐसे थे। उन्हें एक नाम नहीं लेना चाहता हूँ मैं, जिस आलिम पे वाक़ा जिक्र कर रहा हूँ, इतने मुकद्दस थे कि एक तकद्दस में इंसान क्या करेगा, नमाज रोज़ा ये इसी में, तो रोज़ उनके रूटीन था कि कुरान पढ़ना, नमाज सुबह पढ़ लिया तो कुरान पढ़ना। कहते शादी हुई कुरान लेके बैठे, बीवी ने बच्चा लाके गोद में रख दिया, पढ़ो। अब हमें तो कुरान पढ़ना है, बीवी ने एक छोटा सा बच्चा है गोद में ला कर रख दिया। क्या मैंने क्या किया, कुछ कहे बगैर बच्चे को बाजू में लिटाया और कुरान पढ़ने लगा। अब इतना मह हो गया कुरान पढ़ने में कि बच्चे का रोना भी मुझे सुनाई नहीं दिया, इस कदर गर्क हो गया।
कुरान पढ़ने में। अब कुरान पढ़ रहा हूँ और वो रो रहा है, मुझे तो आवाज़ ही नहीं आ रही, लेकिन इधर माँ है, वो आई, उसने बच्चे को उठाया और बच्चे को उठाने के बाद ये कहा कि तुम्हारे उस सर पे खाक हो और कुरान भी इसी तरह हो, इस बच्चे का रोना नहीं दिखाई दिया आपको और कुरान पढ़ना याद है, तुम्हारे सर पे खाक हो जाए, मिट्टी पड़ जाए। ये भी एक बद्दुआ है। खैर, कहते ये कहा और बच्चे को लिया और रवाना हो गया। गुस्सा इतना आया कि अब क्या कहूँ, उठा, फौरन उठा, वहाँ से कुरान पढ़ना छोड़ दिया और कुरान पढ़ने छोड़ के सीधे मदरसे आया, पढ़ाते मैं उस्ताद था, आया मदरसे, उस कमरे में टीचर्स के गया तो पहले से वहाँ एक उस्ताद मौजूद थे, तो पूछा उन्होंने खैर तो है आज नाश्ता वगैरह कि इतनी सवेरे सवेरे आ गए। कहो छोड़ो भाई अभी ये बात नहीं करना, वो ठीक है आ गए। कहा आप भी बड़ी जल्दी आ गए। कहा मेरे साथ भी कुछ हुआ है। देखो अल्लाह को मैं ये दिखाना चाहता हूँ अल्लाह को कैसे इनको सबक सिखाना है। ये बहुत बड़ा हुनर है कि मैं आप और मैं अल्लाह से कहें कि ए अल्लाह जब इस तरह की चीज़ हो तो तू हमें रास्ता दिखा दे। आज आप देखते हैं 13वें पारे में जब जनाब यूसुफ की आप सूरह पढ़ते हैं तो शुरू ही यह होती है उमा बर्रो नफसी, मैं अपने आप को बहुत पाकदामन नहीं समझता हूँ, इल्ला मा रहम रब्बी, अगर मेरे परवरदिगार ने मुझे ऐसी सिचुएशन में से बचाया ना होता तो मैं बहुत नबी होकर भी मैं अपने आप को क्रेडिट नहीं देता हूँ। तो आप सोच सकते हैं एक नबी ऐसी सिचुएशन में आता है तो अपनी क्रेडिट नहीं देता, कहता है अल्लाह तेरी मेहरबानी थी जो तूने बचा लिया। तो आप हमें और आपको कितना चाहिए कि अल्लाह अगर ऐसी सिचुएशन में हो कि आग लगी हो तो तू ही बता दे कि इससे बचने का तरीका क्या है। एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो ये जो चीज़ सुनाना चाहता हूँ आप देखिए, अब जो है कहते हैं कि मदरसे में आए हम दोनों और गुस्सा है, गुस्सा घर में तो नहीं निकाला, आप आ गए मदरसे में। कहते हैं नजफ का चुकी वाक्य है, कहते एक दीवाने को देखा कुछ बच्चे दौड़ाए हुए हैं उसको, दीवाना भाग रहा है और बच्चे उसके पीछे दौड़ाए। अच्छा जोर से भागते भागते उसने देखा मदरसे का गेट खुला, वो मदरसे में आ गया। जब मदरसे में आ गया मदरसे के अंदर पहुंच गया तो अब तारीख कहती है कि इन दोनों के कमरे के सामने आया और रुक गया। कहा बच्चों आओ आओ आओ, आ गए। क्या बात है, अब ये दीवाना हमसे बात करेगा, अब तक दौड़ा रहे थे। लेकिन ये दौड़ते दौड़ते मदरसे के उसमें आ गए अंदर और उसी कमरे में जहाँ ये दोनों थे उन्हीं के सामने खड़े हो गए और उससे कहा देखो ये भी दीवाने ही हैं जो अंदर हैं, ये भी दीवाने हैं। तब इन दोनों को कान लग गया कि भाई एक दीवाना आके हमसे हमारे कमरे के सामने कह रहा है कि दीवाने अंदर दो मौजूद हैं, और उससे जो बात कही वो इनको हैरान कर देने वाली थी। उसने कहा एक एक जुमले से भाग कर आया है और एक इसलिए भाग के आया है कि बीवी चाय कप में डाले थी कप टूट गया है, एक भाग के आया है एक कलाम से और एक भाग कर आया है चाय के कप टूटने से। आओ देखो इन दीवानों लोगों को, ये कहा और 9-2-11 उसने कहा ये। अब तारीख कहती है कि ये दोनों उठे और एक दूसरे से कहते थे आओ अब ये नौबत हमारी पहुंच गई कि दीवाने हम पर हंस रहे हैं और ताना दे रहे हैं, अब चले जाएंगे। तो देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ ये जो हमारे पास ये जो तरीका है कि अल्लाह आपको और मुझे ऐसे वक्त में हाथ पकड़ ले, दस्तगीरी कर दे कि हम अपने आप को बचा लें।
इसीलिए आज जो हमारे वहाँ ख़राबी आ गई है ना, मैं अभी बात मैंने समेट ली, तो गुस्सा जो दुनिया का है, मादी है, जो बुरा है, जो अल्लाह से दूरी का सबब है, जो हमारी दीवानगी का सबब है, जो आग है, उससे तो आपको बचने के लिए कहा गया है। लेकिन दूसरी तरफ गुस्सा कहा है आपको करना है। मैं एक दो मुरीद आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ। आज देखो ये गुस्सा नहीं है इस बिना पर, आप इसे अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमारे इसी उलमा में, हमारे हिंदुस्तान में है, इसी हिंदुस्तान में किसी को एक एक शिया को एक ताना दे दिया। क्या बात कर रहे हो, गदीर के बारे में क्या बात कर रहे हो? और आप जानते हैं उस आदमी को ये ताना इतना ज़्यादा दिल पे लगा कि उसने 30 साल तक मेहनत करके किताब लिख दी। ये भी तो गुस्सा है कि मैं जिस मजहब को मानता हूँ, अगर अल्लामा अमीनी के बारे में भी मिलता है, अल्लामा अमीनी के बारे में कहते हैं कि एक ही जुमले ने उनको अपनी ज़िंदगी पूरी लगा दी खाली इस जवाब को लिखने के लिए। ये क्या है? ये गुस्सा बहुत ज़्यादा मुकद्दस है। अब मैं आना चाहता हूँ, आज हमें और आपको गुस्सा आना चाहिए, इसलिए हमारा इमाम पर्दे में है। लेकिन परेशानी ये है, हमको गुस्सा नहीं आता। इसको कहते हैं मुकद्दस गुस्सा। आज कुरान में है कि आपको गुस्सा आना चाहिए। एक मिसाल है, देखिए हमारी जिंदगी से भी ताल्लुक। अल्लाह कह रहा है कि कुलू मिन तय्यबातिकुम, पाकीजा खाओ, वला तहतदू। लेकिन तहतदू का मतलब क्या? बाउंड्री क्रॉस ना करना। फयहिल्लु अलैकुम गज़बी, वरना क्या होगा? मेरा गज़ब तुम तक आ जाएगा। तो आज हम अल्लाह कह रहे हैं हमसे, हम अल्लाह कह रहे हैं गुस्सा करो कब? जब तुम्हें अल्लाह रोजी दे और उसको बर्बाद किया जा रहा हो तो तुम गुस्सा करो। लेकिन हकीकत जान लीजिए कि इन सारी जगहों पर जो मुकद्दस गुस्सा हमें नहीं आता है, हमें सारा गुस्सा कब आता है? जहां तकद्दस का कोई सवाल ना हो। इसीलिए आप देखिए ये जो जुमला हदीस का इमामों के बारे में और बीबी के बारे में, इन्नल्लाहा यग़ज़िबु लिग़ज़बिहा यरज़ा लिरज़ाहा। अगर गुस्सा आना है आपको तो जहां अल्लाह के बंदे ऐसे हैं जिनका गुस्सा अल्लाह का गुस्सा है, तो आपको और मुझे भी आना चाहिए गुस्सा। ऐसा गुस्सा आना चाहिए जिससे अल्लाह का हमें, आप वाकई अंदाज़ा कर सकते हैं। तो चंद चीज़ें जो हमारे ज़िंदगी में हैं और हमें गुस्सा नहीं आता, वो क्या है? खुदा की आयतों का इनकार। अल्लाह बार बार कुरान में कहता है जो मेरी आयतों का इनकार करेगा, फयहिल्लु अलैहि गज़बी, मेरा गज़ब उसके ऊपर आने वाला है, मेरा गुस्सा उस पर निकलने वाला है। और उसी गुस्से का एक नतीजा जानते हैं क्या? कुरान ने कहा है जब अल्लाह गुस्सा करता है इंसान के ऊपर तो इस हद तक भी गुस्सा होता है कि इंसान की शक्ल बदल देता है। आप देखिए आज जितने भी बंदर बना दिया, ये बना दिया, वो बना दिया, आगे कहता है ये मेरे गज़ब का हिस्सा है, ये मेरा गुस्सा था जिसकी बिना पर मैंने इनको बना दिया। इसी तरह बाज अल्लाह की आयतों को मानना, बाज का इनकार कर देना, अल्लाह कहता है यहाँ भी मेरा गज़ब। हत्ता रवायतों में है कि 68 जगह रसूलुल्लाह ने बताया कि ये मुकद्दस गुस्सा है। आज उन्हीं में से एक चीज़ हमारे अखलाक से ताल्लुक़ रखती है। आप बड़ी आसानी से, मैं कह सकता हूँ कि हमारे सामने, आपके सामने अल्लाह का कानून पामाल होता रहे और हम मुस्कुराते रहेंगे। ये क्या है? ये तो गुस्सा असल नाजायज़ है। आपको जो है क्या है, आपको गुस्सा आना चाहिए। एक हमारी बेटी बदहिजाब हो और हमें गुस्सा ना आए, ये कैसे होता है? अल्लाह कहता है कि इसके ऊपर तो गुस्सा तुम्हें आना चाहिए, लेकिन हमने क्या किया? आप देखो एक गुस्सा इमाम हुसैन का था करबला में, कितना अजब गुस्सा था। 7 बार इमाम ने हमला किया, एक बार जब हमला किया तो गुस्सा इस हद तक था, शबीह रसूल को तुमने खाक में मिला दिया। हम देखिए इमाम, आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं किस कदर गुस्से में थे कि जब जुलचना को, घोड़े को मक्तल में दौड़ाया और इतना ज़ोरदार हमला किया कि मैमना और मैसरा मिल गया, दाहिनी और बाहिनी तरफ जो फौजें थीं टकराने लगी
और कादसिया तक, कूफे के करीब तक पहुंच गई और कहते थे या ए हुसैन अलामान अलाफिस, बस है आप हमें छोड़ दें। इमाम एक जुमला कहते थे, कहते कहाँ भाग रहे हो, तुमने मेरे अब्बास को मार दिया, तुम भाग रहे हो, ये मेरा गुस्सा है, मेरे अली अकबर को तुमने मार दिया। तो आप देखिए वाकई इंसान को गुस्सा ऐसी है, जगह नाहक का तो लड़ा है, आपको गुस्सा ना है, गुस्सा आना चाहिए। तो ये गुस्सा जो है इंसान के अंदर एक पावर का नाम है, लेकिन उस पावर को आपको कैद में रखना होगा। जब खुदा चाहे तो गुस्सा आए और जब खुदा ना चाहे तो गुस्सा ना आए। इसको कहते हैं क्या कि मेरे अंदर जो खुदा ने गुस्सा, इसीलिए कहा है हर गुस्सा करने वाला इंसान शर्मिंदा होता है, और भी ख़ास तौर से जब उसका गुस्सा मुकद्दस ना हो। जब उसका गुस्सा मुकद्दस ना हो तो उसको क्या करना है, आज ये हदीस मुकम्मल कर देता हूँ और मैं एक बात और आपको सुनाता हूँ और उसी से आ जाता हूँ मैं साहिब के ऊपर। आप अंदाज़ा कीजिए कि ये गुस्सा इंसान को कहाँ तक ले जा सकता है अगर अल्लाह उसके साथ में नहीं है, और अगर ये अल्लाह साथ में है तो यही अल्लाह के क़ुर्ब का सबब बनता है। आप देखिए आज हमारे उलमा कितने ऐसे उलमा थे, आगा मरशी एक ज़माने में जब शाह की हुकूमत आई और अमेरिकन्स इतने आ गए, इतने उनकी हुकूमत का बोलबाला हो गया कि जो कोई हिजाब पहनता था उसके हिजाब को उतार लेते, खींच लेते। हत्ता एक बार कुंभ ऐसा हुआ कि जो औरतें मासूम कुंभ की ज़ियारत करने आईं उनको जो है वो जो वहाँ का पुलिस का हेड था कुंभ का, वो हरम में आया और एक एक औरतों के सर से चादरें छीन ली, हरम ए मासूमा। तो अब इत्तेफाक ये था कि आगे मरशी जो है वहाँ ज़ियारत करने आ रहे हैं, तो देखा चीख चिल्ला रही हैं औरतें, रो रही हैं। तो पूछा ये क्या हो रहा है, इतने सारे लोग यहाँ खड़े हो और ये औरतें चिल्ला रही हैं। और तो कहा वो आपको पता नहीं है, वो पुलिस का हेड वो उनके फोर्स के साथ चादर उतार रहा है उनका। तो कहा तुम देख रहे हो, तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा? कहा हम क्या कर सके, हमारी जान का खतरा है। कहा आओ मैं दिखाता। कहते वो गए, बुढ़ापा था उनका, गए और उससे कहा रुको, और रुको ही नहीं, वो असा लिए हुए थे उसके मुंह पे मारा और कहा आप अगर एक किसी औरत के हाथ लगाया तुमने तो अब इतनी ज़ोर से मारा कि उसके, उसने एक बार इनको देखा कि मैं तुम्हें देख लूँगा, आपको पता नहीं मैं क्या कर सकता। जाओ जो अल्लाह के लिए गुस्सा करता है अल्लाह उसका निगहबान होता है, तब तुम्हारे जो बस में वो कर लेना, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है कि तुम, मैं अगर मारा भी चाहूँ तो अल्लाह के लिए, मैं अल्लाह के लिए मैंने काम किए। अजब है आप देखो, ये कह के वो बंदा अपनी फोर्स को लिया चला गया और दूसरे दिन अपने लाल लश्कर के साथ कहीं निकला आया जो है जाने के लिए, और एक शेड के अंदर से गुजरा, जैसे ही वहाँ पहुँचा वो शेड उसके ऊपर गिरा और उसी जगह ख़त्म। अल्लाह को देखो, अल्लाह कहता है जो मेरे लिए गुस्सा करता है मैं उसके लिए गुस्सा करता हूँ, लेकिन तुम्हारा गुस्सा मेरे लिए होना चाहिए। मैं आज यही कहना चाहता हूँ, मुझे वाकई ये मौजू जब है, अब आज मौला हमारी गुरबत में है और हम इमाम की नुसरत कर सकते हैं, वो दरवाज़ा हमारे लिए खुला हुआ है। वो करना क्या है, कुछ नहीं कर सकते ना, तो जो इमाम की नाराज़गी का सबब है उसके लिए गुस्सा हो जाओ, उसके लिए गुस्सा करो। आज एक बड़ी अजीब बात है, कोई नमाज़ नहीं पढ़ता, हमें पता है कि मौला, अगर मौला का चाहने वाला नमाज ना पढ़े तो मौला नाराज़ होंगे। हम भी तो कर सकते हैं कि बेटा इमाम ज़माना नाराज़ होंगे, मेरा गुस्सा है इमाम ज़माना के लिए कि तुम नमाज़ नहीं पढ़ते हो, मैं तुमसे बात नहीं करूँगा। लेकिन सच ये है कि हमारे अंदर ये चीज़ गुस्सा आता ही नहीं है। हमें गुस्सा कब आता है, जब हमें अगर चाय टाइम से नहीं मिली तो गुस्सा आएगा, अब बीवी से बात नहीं होगी, हफ्ते हफ्ते तक गुस्से रहेंगे,
खाना टाइम से नहीं मिला, अरे तुमने मेरे कपड़े प्रेस नहीं किए, इतनी हद तक आ गई, ये गुस्सा होगा, लेकिन कभी अल्लाह के लिए गुस्सा नहीं होगा। लेकिन आप देखो उसी करबला में गुस्सा करने वाले सिर्फ अल्लाह के लिए थे, और किस हद तक गुस्सा था। मैंने कहा खाली इमाम हुसैन की बात नहीं है, आप गुस्सा देखना चाहते हो जनाब हबीब का गुस्सा। इमाम ने कहा भाई हबीब नमाज का वक्त है, चाहे उनसे कहो हम नमाज पढ़ लें, हमें इजाज़त दो कि हम नमाज पढ़ लें। वो जनाब हबीब बचपन के साथ ही हैं, गए जाके उस फौज अश्किया के सामने खड़े हुए, कहे अश्किया आका हमारा नमाज पढ़ना चाहते हैं, तुम जंग रोको हम ही जंग रोक देते, हम दोनों नमाज पढ़ते हैं फिर जंग शुरू होगी। किसी मलून ने कहा कि हबीब जाकर अपने आका से कह दो उनकी नमाज का क्या फ़ायदा। इतना गुस्सा इस बात पे आया कि वहीं से इमाम को सलाम किया, आका अब ये नमाज आपके जद के साथ होगी, ये ताना मैं नहीं सुन सकता हूँ, और ये कह के वहीं से इमाम को आवाज़ दिया और हमला किया। आप देखें कितना गुस्सा था कि मेरे इमाम के मेरे मौला के की नमाज नहीं कबूल होगी, तेरी नमाज कबूल होगी, और तारीख कहती जिसने ये कहा था उसको उसी वक्त जाकर मार दिया। और फिर लड़ते लड़ते कितना, आज यही चीज़ थी, बीबी ने जो है कूफे में जब बीबी ने खुतबा दिया और तारीख कहती है कि जो ये वाक़या हुआ लोगों को पता चला कि ये आले रसूल हैं, तो उन्हीं कूफी आवाज़ देते थे, कहते थे आप उठे आज हम आपके साथ खड़े होंगे। बीबी ने खुतबा उसी जगह पर दिया, ए गद्दारों जब हम बुलाने आए थे तो तुमने हमारी मदद नहीं की, आज कह रहे हो, आज कह रहे हो कि तुम्हारे साथ आएंगे इसलिए कि हम इस हालत में आ गए। लेकिन आप देखें गुस्सा और भी किसी का था, मैं उस गुस्से को आपको अंदाज़ा मैं चाहता हूँ आप सुन ले, वो मसायब भी है, तो ये गुस्सा वाकई के हद तक था। तारीख ने लिखा एक कनीज, एक कनीज जिसका नाम शीरीन था, शीरीन चौथे इमाम की बीवी के साथ मदीने आई थी और इमाम के घर में रहती थी। इमाम ने एक जवान आया जिसका नाम उज़ैर था, उस उज़ैर जब आया शाम से आया था, कहा मौला मैं आपको देखकर मुसलमान बनना चाहता हूँ, कलमा पढ़वा दे। कहाँ उज़ैर, लो कलमा पढ़ लो, कलमा पढ़ लिया। आप अंदाज़ा कीजिए कलमा पढ़ा उसने, कहा मौला आप कलमा पढ़ लिया है, आप इजाज़त दीजिए मैं चला जाऊँ। इमाम ने फरमाया उज़ैर ईसाई हो, शाम जाओगे कोई है नहीं, अभी इस्लाम सीखा भी नहीं है, तो एक काम करो हमारे वहाँ रह जाओ एक साल और इस्लाम सीख लो फिर चले जाना। उसने बोला अगर आप ये दावत दे रहे हो मुझे कह रहे हो तो इससे बड़ा क्या हो सकता है, तो मैं ऐसे ही करता हूँ। एक साल रहा उसने इस्लाम सीखा दीन सीखा, जब एक साल पूरा हुआ मौला अब इजाज़त दो मैंने पूरे साल रह के आपके वहाँ से आपके पास से इल्म सीख लिया। कहा उज़ैर अकेले हो घर नहीं है, अकेला बंदा क्या करेगा, शादी कर लो। कहा मौला कौन मुझसे शादी करवाएगा, कौन यहाँ शादी करेगा, मैं ईसाई हूँ, और कहा तुम कहो तो मैं तुम्हारी शादी करवा देता हूँ। उस वक्त कहा मौला अगर आप करवाना चाहते हैं तो करवा दीजिए। इमाम घर में गए जनाब शहरबानों से बात की, फरमाया अगर तुम अपनी इस कनीज़ की शादी की मुझे इजाज़त दो तो मैं शादी करवा दूँ। बीबी ने फरमाया कि आका आप मुझसे इजाज़त मांग रहे हैं, ये सब मैं खुद भी और ये सब आपकी किताबें हैं। इमाम ने उस कनीज़ को बुलाया कि मैं तुम्हें आज़ाद करता हूँ अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारी शादी इस जवान से करूँ। उसने कहा हाँ बिल्कुल आका कर दीजिए, शादी हो गई। आप देखो कितना रहम था मौला को। तारीख कहती है कि जब शादी हो गई, कहा मौला अब तो शादी हो गई चले जाऊँ, क्या शादी जोड़ा हो थोड़े दिन आराम करने का है, तुम एक साल और हमारे पास रह जाओ, तुम मियाँ बीवी साथ में रह जाओ, हम तुम्हारे लिए इंतज़ाम कर देते हैं। एक साल और रहा, जब एक साल तीन साल गुजर गए तो इस जोड़े ने कहा मौला अब हमें इजाज़त दो। कहा पैसे हैं तुम्हारे पास, घर बनाने का पैसा है, बिज़नेस करने का है। कहा मौला हमारे पास तो कुछ नहीं, करेंगे मैं ये काम करता हूँ तुम्हारे लिए घर का और बिज़नेस का इंतज़ाम करता हूँ। बस अजीज़ाने गिरामी गुस्सा में यादा आपको सुनाना चाहता हूँ, देखो ये गुस्सा था मुकद्दस। जब इमाम ने कहा ये पैसे लो घर बनाना और ये बिज़नेस के लिए पैसे है, जाओ चले जाओ। तारीख कहती वो जवान आ गया, आगा
इस एहसान को कैसे भुलाऊंगा मैं। आपने मुझे मुसलमान बनाया, आपने मेरी शादी की, अब मेरे साथ ये भी करें, घर बसाएं, बिजनेस करें। बोला एक ख्वाहिश करूँ आपसे। फरमाए हाँ ज़ाहिर कहो क्या कहना चाहते हो। अजब जुमला है रवायत का, रवायत कहती उससे कहा मौला जब मेरा घर बस जाए, मेरा बिजनेस सेट हो जाए तो एक दिन मेरे मेहमान होगे, मेरे वहाँ मेहमान आओगे। तारीख कहती है इमाम ने कहा हाँ उज़ैर इसमें कैसी बात है, तुम ऐसा थोड़ी अब तुम्हें ग़ुलाम समझते हैं, और तुम बिल्कुल जाओ घर बसा लो, जब तुम्हारा सेट हो जाए तो हमें बुलाना, हम बिल्कुल आएंगे। अजब जुमला है, जैसे ही उज़ैर से इमाम ने कहा, उज़ैर ने जाकर शीरी से कहा, उससे कहा मुझे भी इमाम के पास ले चलो, मैं भी कुछ कहना चाहती हूँ। कहते हाँ चलो। शीरी इमाम के पास लेकर आएगा, मौला आपने उज़ैर से कहा है ना कि मैं आपके घर आऊँ, तुम्हारे घर आऊँगा। कहा मैंने शीरी कहा है। कहा मौला एक एहसान और करना, इन सैदानियों को भी लेकर आना जिन्होंने मैंने पाला है, मुझे बड़ा किया है, मैं उनको भी देखना चाहती हूँ, उन शहजादियों से भी मिलना चाहती हूँ। मौला जब मेहमान बनिएगा तो इनको साथ में लेकर आइएगा। बस अरबाब अज़ा इमाम ने यह सुना, सर झुका लिया, आँखों से आंसू जारी था और फरमाते थे, कहते थे शीरी हम तुम्हारे वहाँ इन सैदानियों को भी लेकर आएंगे, इनको भी साथ में लेकर आएंगे। लो अरबाब अज़ा, उसके बाद ये जोड़ा चला गया। मक्तल अजब जुमला कहता है, ये जब इनका घर बस गया, ये आराम पाते हैं, तो शीरी रोज़ कहती है देखो हम जिस इमाम को मानते हैं ना वो कभी वादा खिलाफी नहीं करता है। ऐ उज़ैर जाओ मदीने के रास्ते पे बैठो, मेरा इमाम आया ही चाहता है। ये उज़ैर कहते हैं दिन गुजरते रहे, यहाँ तक कि मैंने एक दिन ख्वाब में देखा कि मेरे घर का दरवाज़ा खुल गया है, दरवाज़ा खुल गया है, मुझे आवाज़ दी जा रही है कि ऐ आने वाले आओ देखो आका आया ही चाहते हैं। एक बार ख्वाब से कनीज उठी और उसने उज़ैर से कहा मेरे साथ चलो, मैंने अभी देखा है, मैं सीधा इस हमारी को देखा है कि आसमान से उतर रही है और मेरे घर के पहलुओं में है। कोई बीवी तड़प के कहती है हाय मेरा हुसैन, ऐ उज़ैर मेरा मौला आ गया है। तारीख कहती है उज़ैर और शीरी दोनों उस रास्ते की तरफ चले, कुछ दूर चले। शीरी कहती है मेरा दिल धड़क रहा था, मैं बेचैन थी, कहा है मैंने कैसा मंजर देखा। अब एक तरफ जब देखा तो कुछ लोग शराब नोशी में मफतूल है, दूसरी तरफ देखा कुछ उजड़े हुए लोग, बेपर्दा लोग, गम के सताए लोग उस तरफ बैठे हुए हैं। शीरी कहती है मैं उनकी तरफ गई तो मैंने पूछा बीवी आप कहाँ से ताल्लुक रखती है। तारीख ने गजब जुमला लिखा, कहा है शीरी अरे तुमने न पहचाना, ये हमारे भाई का वादा था जो पूरा करने हम आए हैं। ये जुमला सुनना था कि उस मजलूम कनीज ने कहा बीवी आपकी इस हालत का जिम्मेदार कौन है, आपका भाई अब्बास क्या हुआ, आका क्या हुए। क्या शीरीनों के लहजे में देखो और अरबाब अज़ा गुस्सा ये था, बीवी मैं अपने आप को बेच कर आपके लिए चादरें लाऊंगी। बीवी ने तड़प कर फरमाया ए शीरी ये जालिम हमारे सरों से चादरें उतार। अला लानतुल्लाह अला अल-क़ौम अस-सालिमीन सयालम अल्लज़ीन ज़लमू अय्याम अन-क़लिबी अन-क़लिबून إلهي بحق سهرا وأبيها وبالها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما حط به علمك يا الله ہماری سزاداری کو قبول فرما اے اللہ ہمارے مولا ہمارے آقا کے ظہور میں تعجیل فرما زمین کو آقا کے ظہور کے لیے آمادہ فرما ہم سب کو آقا کے حقیقی غلاموں میں شمار فرما اے اللہ مومنین جہاں بھی ان کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما اے اللہ جو بیمار ہیں امام کے صدقے میں ان کو شفا عاجل و کامل عطا فرما ہماری اموات پر اپنی رحمت و مغفرت نازل فرما اے اللہ مومنین کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما ہماری دنیاوی اخروی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ تجھے محمد اور آل محمد کے واسطہ ہم سب کی روزی میں اضافہ فرما اے اللہ
इस्लाम के परचम को सरबुलंद फरमा, कुफ्र नफाक के परचम को सरनगो फरमा। इस दुनिया में हमें नूर आले मोहम्मद, मोहब्बत आले मोहम्मद और आखिरत में शफात आले मोहम्मद नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक सूरह हम की दरख्वास्त है मरहूम रज़ा हुसैन भाई वकील, नूर बानो भाई वकील, रोशन अली भाई वकील, शीरीन भाई वकील, महमूद भाई वकील, खुर्शीद भाई वकील, अमीना भाई, इनायतुल्लाह और वकील फैमिली तमाम।